सिर्फ काम क्यों करें जब एग्रोमैक्स के साथ कमाल कर सकते हैं। ड्यूट्स के भरोसे और नंबर 1 तकनीक के साथ उपलब्ध है एग्रोमैक्स 45, 50, 55, 60 HP ट्रैक्टर। आपके सर्वोत्तम अनुभव के लिए इसमें है 2700 सीसी से 3000 सीसी या अधिक इंजन, मल्टी डिस्क ब्रेक, 4 व्हील ड्राइव, पूर्ण रूप से सिंक्रोमेश गियर बॉक्स, स्वतंत्र PTO और 31 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार। इसीलिए तो कहते हैं एग्रोमैक्स सिर्फ चलता नहीं, कमाल करता है।